क्या आपने कभी ऐसे पक्षी देखे हैं जो आखिरी बचे हैं? फैक्ट नंबर 1, स्टोन तुराको। इसके पंखों में दो विशेष वर्णक कॉपर पोर्फिरिन और ट्यूराकोवर्डिन होते हैं। यह एकमात्र पक्षी है जिसके पंख वास्तव में हरे रंग के नहीं होते, बल्कि यह प्रकाश का भ्रम है। फैक्ट नंबर 2, स्पेक्टाकल्ड ओनुल। इसकी आंखों के चारों ओर प्राकृतिक चश्मे जैसा पैटर्न होता है। यह सीधी रेखा में उड़ान भरने वाली दुनिया की एकमात्र उल्लू प्रजाति है। फैक्ट नंबर 3, फ्लेमिंगो। यह अपने बच्चों को लाल दूध पिलाता है, जो उसके पाचन तंत्र से निकलता है। फ्लेमिंगो का गुलाबी रंग उसके भोजन में मौजूद शैवाल और क्रस्टेशियंस के कारण होता है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए लाइक और कमेंट कीजिए।